जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू माय न्यू वीडियो। जी आज की इस वीडियो में आपको मैं डेल के कीबोर्ड का रिव्यू दूंगा। ठीक है, तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। और अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर मज़ीद न्यू अपडेट आप तक पहुँचती रहे। कंप्यूटर के हवाले से कोई भी इशू आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, तो मैं नेक्स्ट वीडियो उस पर बनाऊँगा। तो आज हमारे पास ये डेल का कीबोर्ड है, ये मैंने शिपमेंट के ज़रिए यूएसए से मंगवाया है। बहुत ही चीप प्राइस में आपको मिल सकता है। ठीक है, तो अगर आपने बाय करना है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में मुझे मैसेज कर दें या फ़ेस टू फेस डील कर लेंगे। और इसकी मैं प्राइस आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि ये कितने का आपको मिल सकता है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये आप देख सकते हैं हमारे पास ये डेल का जो लैपटॉप मिलता है जी, ये चेक कर लें जी, नीट एंड क्लीन न्यू कीबोर्ड है। ये हमने यूएसए से शिपमेंट के ज़रिए मंगाया। ये बड़े सॉफ्ट इसके बटन चेक कर लें आप। ठीक है, मैं चाहता हूँ ये आपको भी मिल जाए। ये बहुत ही चीप प्राइस में है। मैं चाहता हूँ कि हर बंदे को ज़रूरत होता है कीबोर्ड और सस्ता कीबोर्ड। बाहर से आपको मिलेगा 500 600, मगर ये मैं आपको बहुत कम कीमत में दे सकता हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करेंगे, मैं आपसे आपको मैं टीसीएस भी करा सकता हूँ या आप मेरे से आके फ़ेस टू फेस डील भी कर सकते हैं। ठीक है, ये ऐसी डीलें बहुत कम कोई लोग लगाएं तो लगाएं, ये मैंने लगाई है। मैं चाहता हूँ कि आप भाई भी बहुत अच्छा कीबोर्ड यूज़ करें। ठीक है, तो इसमें बहुत अच्छे फीचर्स हैं। ठीक है, इसके चेक कर लें आप, बटन कितने सॉफ्ट हैं। ठीक है, सारी गेम होती है बटनों पे। सही है, तो बटन ना सॉफ्ट हों, बटन अटकें तो मज़ा नहीं आता कीबोर्ड चलाने का। ठीक है, तो आप चेक कर सकते हैं कितना नीट एंड क्लीन है। तो ये इसका बैक साइड पे आप देख लें, मेड इन चाइना है, ये इसका सीरियल नंबर लिखा हुआ है। ठीक है, ये आपको अगर चाहिए मुझे कमेंट बैक में मैसेज कर दें ताकि मैं आपसे डील कर लूँ। और इसकी जो फाइनल आपको मैं चीप प्राइस बताऊँ, फुल एंड फाइनल जो होगी ये आपको मैं मिल जाएगा 100 रुपीज़ में। और क्या चाहिए आपको, बाहर से ये मिलता है 500 600 रुपये में, मगर मैं आपको ये दूंगा 100 में। ठीक है, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।